Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का स्वागत है. आज के करंट अफेयर्स के सेशन में वी आर गोइंग टू हैव अ लुक ओवर सम क्रूशियल न्यूज पब्लिश्ड इन वेरियस न्यूज पेपर्स अक्रॉस द कंट्री लाइक द हिंदू, द इंडियन एक्सप्रेस, लाइव मिंट, टाइम्स ऑफ इंडिया एंड फाइनेंशियल एक्सप्रेस. Means 4 to 5 newspapers all in 1 hour. We are going to see what is important for UPSC, what is important for the other competition examinations. Before proceeding ahead, let me know if I'm audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Yes, students, good morning, namaskar, jai hind. So chaliye shuru karte hain aaj ka session. This is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past 1 decade in offline mentoring and past 1 year in online mentoring upon the Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test in my 4 attempts and 4 mains. I've also worked as assistant commissioner sales taxes in Uttar Pradesh state services through UPPCS examination for 3 years, after which I resigned to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. टेलीग्राम चैनल अनअकैडमी अंडरस्कोर अनुराग सिंह जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री PDF एंड फर्दर अपडेट्स के लिए. एंड मैं एडवाइस करूंगा डाउनलोड द अनअकैडमी लर्निंग ऐप, सब्सक्राइब इधर अपॉन द प्लस और अपॉन द आइकनिक प्लस पे लाइव क्लासेस एंड मॉक टेस्ट का अनलिमिटेड एक्सेस. आइकनिक में मेंटरशिप प्लान, पर्सनल कोच असाइन किए जाएंगे, आपको हेल्प करेंगे इन आंसर राइटिंग, इन टारगेट सेटिंग. एंड यू कैन सी 1, 2, 3 ईयर प्लान ऑफ प्लस एंड आइकनिक. Use referral code Anurag, ANURAG, to get a 10% off on these plans. 10% off milega ye aapko saath mein aap mere WhatsApp group pe jud jaiyega for the purpose of note sharing. You will not need anything apart from my notes and NCERTs. And students, aap dekh sakte hain live mentoring platform ke kya kya advantages hain. Ye dekhiye iconic ke personal coaching, 1:1, 1:1 doubt solving, evaluated test series, daily answer writing, study booster sessions. एंड प्लस कोर्स में लाइव क्लासेस, मॉक टेस्ट, स्टडी मटेरियल्स, यू कैन सी इट हियर. सो गो फॉर द सब्सक्रिप्शन, देयर आर सर्टेन ऑफर्स रनिंग. एंड ये देखिए 3 नवंबर से नए बैचेस शुरू हो रहे हैं. द बैचेस आर बीइंग कंडक्टेड फॉर 2022 कॉम्प्रिहेंसिव बैच एंड 2023 कॉम्प्रिहेंसिव बैच. दिस इज माई प्रोफाइल लिंक अपॉन द अनअकैडमी अनुराग IMS. जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री PDF एंड फर्दर अपडेट्स के लिए. चलिए स्टूडेंट्स, देखते हैं आज का करंट अफेयर्स. आज है 3 नवंबर, 3rd November. And as all of you know, every news we are going to see from the perspective of two approaches. One approach is decode interlink approach, DIA. DIA का मतलब होता है students, you can see it here, mains के लिए कुछ ना कुछ मैटर निकालना है, सब्जेक्टिव आंसर राइटिंग में एडअप करना है मेंस में. एंड सेकेंड पॉइंट इज अ 360 degree अप्रोच, प्रीलिम्स के लिए एग्जॉस्ट करना है पूरा कंप्लीट न्यूज कि वहां से प्रीलिम्स में कितने क्वेश्चन आ सकते हैं. And साथ में intensive revision is a unique feature of this session. Intensive revision means a recap. कल का recap हम शुरू करेंगे यहीं से, लेकिन उसके पहले निकालिए atlas, निकालिए GS paper 1, 2, 3 mains का syllabus. Students, mains का syllabus, this is the only guiding light in the whole UPSC preparations. Yes, prelim syllabus is very vague, main syllabus is very very specific, and it gives a complete track, it gives a complete track of how to go ahead in the preparations. And news notebook निकालिए और साथ में निकालिए students 3-4 color के pen running notes के लिए. Yes, yes, आपने request put up किया, I'll consider the request, no need to worry this month itself, okay? So let's see students, निकालते हैं हम लोग पहले intensive revision का topic. 2 नवंबर का intensive revision देखिए, news synopsis, intensive revision 2 नवंबर, एक रिकैप ये देखिए कहानी अब तक. आइए देखते हैं कल इंडिया रिलीजेस 5-point रोड मैप टू टैकल क्लाइमेट चेंज. कल का ये न्यूज है, कहानी अब तक है ये. डीकोड इंटरलिंक अप्रोच, वेयर टू लिंक दिस न्यूज इन द मींस, इंडियाज एफर्ट्स टू टैकल क्लाइमेट चेंज. इफ एनी क्वेश्चन कम्स अप, यू कैन लिंक दिस 5-point रोड मैप. यस. सेकेंड पॉइंट, कार्बन न्यूट्रलिटी एज अ लॉन्ग टर्म गोल, इज इट अ इफेक्टिव सॉल्यूशन. आई एम एक्सपेक्टिंग अ एसे ओवर दिस टॉपिक दिस ईयर इन द मींस. Let me tell you, this year or in the coming year, carbon neutrality as a long-term goal, because it has become a buzzword. ठीक है, very popular word. जिसको मन वो कह रहा है carbon neutrality, Joseph Biden कह रहा है carbon neutrality, Boris Johnson is saying carbon neutrality.
रशिया व्लादिमीर पुतिन इज सेइंग कार्बन न्यूट्रलिटी, चाइना इज सेइंग कार्बन न्यूट्रलिटी, मीन्स कार्बन न्यूट्रलिटी, कार्बन न्यूट्रलिटी। कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जिनको पता भी नहीं है लेकिन वो भी बोल रहे हैं कार्बन न्यूट्रलिटी। सो इज इट अ लॉन्ग टर्म इफेक्टिव सॉल्यूशन टू टैकल क्लाइमेट चेंज? दिस क्वेश्चन माइट क्रॉप अप इन द एसे पोर्शन ऑफ यूपीएससी, यू कैन सी इट हियर। एंड नेक्स्ट इन दिस 5 पॉइंट रोड मैप, ठीक है, तो ये एसे के रूप में आप तैयार कर सकते हैं इसे, या इट कैन कम अप इन द एनवायरमेंट टॉपिक ऑल्सो। We'll see this topic, no need to worry. This is going to come in an editorial or article in the coming couple of weeks. दो हफ्ते के अंदर editorial या article में ये आएगा, ये topic आप देखिएगा जरूर से। Next, carbon intensity is a crucial word for prelims. Carbon intensity, क्या 5 point roadmap में इंडिया ने carbon intensity नाम का कोई शब्द इस्तेमाल किया था? Yes, prelims में what is the meaning of carbon intensity? The question might come up. क्योंकि टेक्निकल वर्ड्स पूछ रहे हैं ये लोग साइंस एंड टेक एंड एनवायरनमेंट से। सो प्रिपेयर द टॉपिक ऑफ कार्बन इंटेंसिटी डेफिनेशन, ये देखिए। एंड ऑल्सो स्टूडेंट्स 5 गोल्स नीडेड टू मेमोराइज, ये देखिए 5 पॉइंट रोड मैप, ये देखिए प्रीलिम्स के लिए 2 चीजें देखनी है, कार्बन इंटेंसिटी क्या होता है एंड 5 गोल्स क्या है। रटना पड़ेगा यहाँ पे, कहीं कहीं रटना भी पड़ता है यूपीएससी में, इनफैक्ट एनवायरमेंट में और ज्योग्राफी में रटना पड़ता है, तो रटिए इस चीज को। एंड नेक्स्ट पॉइंट ये देखिए, थर्ड न्यूज, CDRI एंड आयरिस, ठीक है, कोलिशन फॉर डिजास्टर रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर एंड आयरिस। डोंट यू थिंक इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंट आइलैंड स्टेट्स के लिए लॉन्च ये इनिशिएटिव, इज इट अ टॉपिक टू बी इंटरलिंक्ड इन डिजास्टर मैनेजमेंट इनिशिएटिव्स ऑफ इंडिया? यस, ये देखिए डिजास्टर मैनेजमेंट इनिशिएटिव्स ऑफ इंडिया फॉर द होल ऑफ द वर्ल्ड एंड इंडिया पैसिफिक ओशन आइलैंड्स, इसमें अगर कोई टॉपिक आया लिंक दिस न्यूज, ये देखिए। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, तो CDRI एंड आयरिस जरूर 2 जगह लिंक कीजिएगा। डिजास्टर मैनेजमेंट पे कुछ भी आता है तो लास्ट में डिकोड इंटरलिंक का मतलब क्या, तो लास्ट में उस आंसर में लिख दीजिएगा। रिसेंटली इंडिया लॉन्च्ड द CDRI इनिशिएटिव अंडर विच आयरिस इनिशिएटिव वॉज लॉन्च्ड, फुल फॉर्म ऑफकोर्स लिखना पड़ेगा आपको। And it can be seen as India's stride towards disaster management for the whole of the world. That's it. This India and Pacific Ocean Islands, Indo-Pacific के लिए क्या ये initiative हो सकता है? Yes, इसीलिए तो India, देखिए India का ये initiative अच्छा initiative है, लेकिन इससे एक तीर 2 शिकार। One approach is tackling disasters in the Pacific Ocean, and second is increasing India's presence in the Pacific Ocean. That's it. Indo-Pacific word comes up. Geopolitics comes up. Next, formation of basic countries. Basic countries, are they important? Yes. Basic countries, the news came up yesterday. The news is not important. Basic countries are important. Basic versus BRICS versus IBSA. If I am the examiner in the prelims, agar prelims mein aap mujhe paper setter banaiyega, to basic countries, BRICS or IBSA, इनका मैं एक मींस आपकी जगह मैं रहूंगा, मैं एक टेबल तैयार करूंगा बिकॉज फॉर्मेशन ईयर, कौन पहले फॉर्म हुआ कौन बाद में हुआ इन तीनों में, एंड व्हाट आर द मेन एम्स ऑफ दीज 3 ग्रुप्स, दैट्स इट। मेक अ टेबल स्टूडेंट्स, अ टेबल वुड बी सफिशिएंट फॉर इट। ये देखिए इब्सा, ब्रिक्स एंड दिस बेसिक कंट्रीज, व्हाई वर दे फॉर्म एंड व्हेन वर दे फॉर्म्ड। Next, let's shift to the Indian economy synopsis. India's good exports hit a record, but trade deficit rises faster in the post-COVID-19 scenario. Of course, link this news to COVID-19 recovery of the economy. post-COVID recovery of the Indian economy. अगर कोई सवाल पूछा जाता है पोस्ट कोविड रिकवरी पर इंडियन इकोनॉमी पे, तो ये लिखिएगा दैट एक ग्रीन शूट है इसमें। ग्रीन शूट का मतलब क्या होता है? दैट एक पॉजिटिव इसमें दिख रहा है कुछ, क्या इंडिया के एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड हिट कर रहे हैं। लेकिन एक नेगेटिव भी है यहाँ पे, ठीक है, ग्रीन शूट के साथ एक कंसर्न की चीज है, क्या? ट्रेड डेफिसिट राइजिंग फास्टर, इंडिया इंपोर्ट्स ज्यादा कर रहा है। एंड टॉप 4 राइजिंग इंपोर्ट्स, इट कैन बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स ऑल्सो, क्रूड ऑयल, गोल्ड, ये पूरे साल भर का ये लोग पूछेंगे, लेकिन रेडी कर लीजिए, क्रूड ऑयल, गोल्ड, कोल एंड एडिबल ऑयल्स। कोल का शॉर्टेज चल रहा है और यही वजह इंपोर्ट्स राइज अप कर गए। सो दिस द 6th नंबर पॉइंट इज फॉर प्रीलिम्स, the 5 number point is the same news is for mains, ye dekhi. Next students, next news, Supreme Court, let's shift to the governance topic. Supreme Court removes complete blanket ban on firecrackers as imposed by Calcutta High Court. Ab dekho sir, firecrackers ban ye UPSC mein kyon important hai? Decode interlink approach, right to life and personal liberty, article 21.
मैंने कल पढ़ा है आर्टिकल 21, राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, बैलेंस्ड बैलेंस्ड व्यू, राइट टू लाइवलीहुड इज अ पार्ट ऑफ दिस, एंड राइट टू क्लीन फ्री क्लीन एयर इज अ राइट अंडर दिस। तो राइट टू फ्री क्लीन एयर एक कॉमन मैन का, एक कॉमन सिटीजन का एंड इंडिया में, और राइट टू लाइवलीहुड जो लोग इस फायर क्रैकर इंडस्ट्री में इन्वॉल्व है, दोनों को बैलेंस करके चलना है। ब्लैंकेट बैन वुड बी अ वेरी वेरी डेंजरस प्रपोजिशन फॉर दोज हु आर वर्किंग इन दिस इंडस्ट्री। ये देखिए, इसलिए ब्लैंकेट मीन्स कंप्लीट बैन, कंप्लीट बैन नहीं हो पाएगा पॉसिबल। पूरा इंडस्ट्री के लोग सड़क पे आ जाएंगे, कुछ 2 to 2.5 million पीपल आर एक्टिवली वर्किंग देयर। ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ब्लैंकेट बैन नहीं लग सकता है, लेट्स गो फॉर ग्रीन क्रैकर्स, लेट्स गिव सम टाइम, अ कपल ऑफ इयर्स टाइम। यस, नेक्स्ट न्यूज, मद्रास हाईकोर्ट कैंसल्स द रिजर्वेशन फॉर वन ईयर कम्युनिटी रिजर्वेशन कैंसल्ड, 10.5% का रिजर्वेशन, इनसाइड रिजर्वेशन ये कंसेप्ट था। मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस के लिए 20% रिजर्वेशन है, उसमें 10% 10.5% 1 ईयर्स को दिया गया। मद्रास हाईकोर्ट स्ट्रक डाउन this reservation and as unconstitutional, क्यों? It infringes on right to equality। ये देखिए, decode interlink approach, right to equality article 14, article 16, ये देखिए article 14, right to equality, 1 year community would be means if the reservations are given, Madras High Court says 1 year community will be favored because there will be less competition in that community, and this would infringe upon the right to equality of a common man, article 14. article 14 infringe hoga, isliye cancel kar rahe hain 1 year community ka reservation, 10.5% ka reservation, ye madras high court ka concept hai। and yahi se ek essay bhi aa sakta hai students na, reservation politics and controversy, do you agree, tell me, reservation politics and controversy, reservation ek debatable ek डिस्कस होने वाला टॉपिक, डिबेटेबल टॉपिक है। यस, इज रिजर्वेशन नीडेड इवन, इस पर भी कितने लोग सवाल उठाते हैं। यस, रिजर्वेशन इज नीडेड, ऑफ कोर्स इट्स नीडेड, बट द वे इट्स नीडेड इट्स नॉट बीइंग कंडक्टेड इन द कंट्री। आई होप यू एग्री विद मी, जिस तरीके से जिस मंशा से रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए, विद द एम एंड इंटेंशन जिससे रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए, इट्स नॉट गिवन इन द कंट्री, इट्स कंप्लीटली पॉलिटिसाइज्ड इन आवर कंट्री। नेक्स्ट, बटरफ्लाई साइटेड इन न्यू दिल्ली, हमने यहीं पे एंड किए थे, उस बटरफ्लाई के भी क्या कहने, दिल्ली में वापसी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स अगले टॉपिक का, आज के टॉपिक की तरफ, लेट्स सी। सो टुडे द न्यूज कम्स अप, ये देखिए बहुत न्यूज है क्लाइमेट को लेकर, क्लाइमेट को लेकर तो लग रहा है कि पूरे साल भर का न्यूज यही COP 26 में ग्लासगो में ये लोग डिस्कस कर लेंगे। और ये देखिए सब बड़े खुश नजर आ रहे हैं यहाँ पे, वाई आर दे लुकिंग हैप्पी, बिकॉज यू कैन सी इट हियर, एवरीवन इज मीटिंग एवरी पर्सन, एवरीवन इज मीटिंग एवरी पर्सन। ऐसे दूसरे देशों में जाना पड़ता, टाइम लगता, पैसा लगता, एक ही जगह सब मीट कर रहे हैं, बायलैटरल रिलेशंस भी ठीक कर रहे हैं, मल्टीलैटरल भी ठीक कर रहे हैं, ग्लोबल रिलेशंस भी ठीक कर रहे हैं, इनिशिएटिव भी लॉन्च कर दे रहे हैं। एक तीर ग्लासगो, मल्टीपल शिकार, ये देखिए। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, लेट सी कि कल क्या हुआ, व्हाट हैपेंड यस्टरडे, जो आज न्यूज पेपर्स में आया। द फर्स्ट न्यूज कमिंग अप हियर इज द COP 26 समिट ऑफ UNFCCC, ये देखिए, यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज, ये देखिए, लीडर्स प्लेज टू कट मीथेन एंड सेव फॉरेस्ट, मीथेन पर एक प्लेज लिया गया है, प्लेज का मतलब कसम खा लिया इन लोगों ने, मीथेन एमिशंस कम कर देंगे। ये देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड बोल रहा है कि ओके भाई मेरे से शिफ्ट कर दिया फोकस, कोई बात नहीं, मीथेन को ही पहले कम कर दो। नेक्स्ट, सेकंड, फॉरेस्ट सेव करने के लिए एक नया इनिशिएटिव लॉन्च किया गया, फॉरेस्ट सेव करने के लिए, देखिए। So let's see what are these two initiatives launched yesterday on in COP 26. Global Methane Pledge, let me tell you, Global Methane Pledge was initiated by Joseph Biden in the month of September. Joe Biden ya Joseph Biden US ke president hain, September mein inhone kaha tha Global Methane Pledge, yaad kijiye। Ab ye dekhiye students and इसी मीथेन प्लेज, सी द फोटो यू आर सीइंग, इट्स ऑफ इंटरनेशनल सोलार अलायंस को बड़े स्तर पर ले जाया गया इसके लिए है, बट अल्टीमेटली मिस्टर बोरिस जॉनसन, ही इज द हैप्पीएस्ट मैन बिकॉज ही इज कंडक्टिंग द ग्लासगो समिट इन यूके,
Why is he the happiest man? Because Glasgow का ये summit would go into the books of history regarding countering climate change as one of the biggest summits. शायद सबसे सफल summit का भी नाम इसे दिया जाएगा आने वाले समय में अगर इसके promises को nations hold करते हैं तो. तो आइए देखते हैं स्टूडेंट्स क्या लिखा है ये मीथेन. मीथेन इज अ मीथेन एमिशन CH4. मीथेन क्या कंप्लीटली एंथ्रोपोजेनिक प्रोडक्शन होता है और इज इट नेचुरल प्रोडक्शन आल्सो. टेल मी स्टूडेंट्स इन द चैट बॉक्स क्या ये कंप्लीटली मैन जो इंडस्ट्रीज हैं एंड जो मैनमेड क्या ये मैनमेड सोर्सेज के कारण इसका एमिशन होता है और इज इट हैविंग नेचुरल सोर्सेज आल्सो. इट्स हैविंग नेचुरल सोर्सेज आल्सो. डू यू एग्री. ये देखिए नेचुरल सोर्सेज कौन से. राइस फील्ड्स ये देखिए एंड इसके अलावा आपको याद कीजिए रूमिनेंट्स काउस को कहते हैं. क्या उनके गट से मीथेन निकलता है. टेल मी. इसे याद रखिएगा. नेचुरल सोर्सेज ऑफ मीथेन आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस ईयर. राइस फील्ड्स रूमिनेंट्स एंड थर्ड ये देखिए स्टूडेंट्स इसके अलावा दिस द वाटर फील्ड रीजन्स लाइक वेटलैंड्स. ये देखिए वेटलैंड्स आर द बिगेस्ट सोर्सेज ऑफ वन ऑफ द बिगेस्ट सोर्सेज ऑफ मीथेन एमिशंस. Ruminants, rice fields, water-filled regions like wetlands and lakes. Do you agree? Lakes and wetlands. ये देखिए. अब आप बोलिएगा कि सर इंसान anthropogenic क्या क्या sources हैं इसके. This anthropogenic sources is the biggest source is the crude oil and natural gas oil fields. Yes. Natural gas is methane only. उस जगह से emissions बाहर escape भी करते हैं. Yes. एंड सेकेंड पॉइंट मैनमेड emissions में एक सेकेंड पॉइंट डैम्स का कंस्ट्रक्शन. डू यू एग्री डैम्स क्रिएट्स लेक्स. अरे वेटलैंड्स में क्यों नहीं होगा भाई. आप बताइए राइस फील्ड्स में क्या है. द सेम थिंग. डैम्स में क्या है. लेक्स जहां पानी होगा और जहां पे दिस द लोकल वेजिटेशन कम्स अप द ग्रासेस द जो मार्शी एरियाज में वेजिटेशन होता है द मीथेन एमिशंस पिक अप. मार्शी एरियाज द मीथेन एमिशंस आर अकरिंग इन मार्शी रीजन्स ऑलवेज. एंड वर्ल्ड का सबसे बड़ा वेटलैंड कहाँ पे है. पांतानाल. सुना है आपने. द बिगेस्ट ट्रॉपिकल वेटलैंड ऑफ द वर्ल्ड इज पांतानाल इन ब्राजील. एग्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स. तो पांतानाल इन ब्राजील इसी वजह से वर्ल्ड के टॉप 10 मीथेन एमिटर्स. आइए देखते हैं पहले. ये मैंने यूएस के वेबसाइट से निकाला. आइए देखते हैं द world's top 10 emitters of methane. It's a big difference between carbon dioxide emitters and methane emitters. You can see it here. Among the new signatories, जो साइन किया है उन लोगों में ब्राजील भी है. One of the world's biggest emitters of methane. ब्राजील क्यों है आपको भी पता है. आपको भी पता है पांतानाल ब्राजील में ही है. वर्ल्ड का सबसे बड़ा ट्रॉपिकल वेटलैंड एरिया. पानी ही पानी. एनाकोंडा ही एनाकोंडा उसमें. ठीक है उसमें क्रोकोडाइल ही क्रोकोडाइल. Got it? यस वाटर टैंक भी है. एंड ये देखिए स्टूडेंट्स इसके अलावा दिस द प्लेज नाउ इंक्लूड सिक्स ऑफ द वर्ल्ड्स टॉप 10 बिगेस्ट मीथेन एमिटर्स. द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ये देखिए. ब्राजील इंडोनेशिया नाइजीरिया पाकिस्तान एंड मैक्सिको. ये 6 देश टॉप 10 में है मीथेन एमिटर्स में. क्या इसके अलावा और भी कुछ देश हैं. यस चाइना रशिया इंडिया एंड ईरान ऑल्सो टॉप 10 मीथेन एमिटर्स हैव नॉट साइंड अप. दिस कंट्रीज वर ऑल इंक्लूडेड ऑन द लिस्ट आइडेंटिफाइड एज टारगेट्स टू जॉइन द प्लेज. ये देखिए बाबड़ी का सर क्यों नहीं साइन किया. साइन कर देंगे भाई. इतनी जल्दबाजी क्या है. कल साइन कर देंगे. आज लॉन्च किया गया. गेट द पॉइंट. तो रूमिनेंट्स का मतलब होता है स्टूडेंट्स जो ये एनिमल्स लाइक काउज एंड जो हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं विच गो फॉर च्यूइंग द फूड मींस ब्रिंगिंग बैक द फूड फ्रॉम द गट फॉर एक्स्ट्रा च्यूइंग. आपने देखा होगा. एंड देन अगेन डाइजेस्टिंग द फूड. उनका डाइजेस्टिव सिस्टम कम थोड़ा सा डिस्टिंक्ट यूनिक होता है. Get the point? So out here, US of course is on the rank one of out here as methane emitter. Yes, jitna area students kisi country ka utna methane emissions zyada.
ठीक है। अब आप बोलेगा कि सर ठीक है, चाइना रशिया इंडिया ईरान ने साइन नहीं किया है, साइन कर देंगे, साइन कर देने चाहिए, दैट्स इट। एंड व्हाट अबाउट मीथेन, मीथेन मीथेन देखते हैं स्टूडेंट्स, मीथेन के बारे में देखते हैं, क्या ये मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड में कौन सा ज्यादा डेंजरस है? दोनों अलग अलग तरीके से डेंजरस है, जाहिर तो दोनों के अंदर है, ठीक है। लेट्स सी मीथेन, मीथेन इज वन ऑफ द गैसेस वी कैन कट फास्टेस्ट। इसका इसका मीन्स जो एटमोस्फियर में इसका एग्जिस्टेंस, इट्स फॉर अ वेरी शॉर्ट टर्म, ओके, दैट मीन्स इट इट डिसइंटीग्रेट्स, इट रिएक्ट्स, यस, इन शॉर्ट इट कैन बी फास्टेस्ट रिडक्शन इट कैन हैपन। ये देखिए, गेट द पॉइंट, न्यूज़पेपर पढ़ना जरूरी नहीं है अगर ये आप देख रहे हैं तो, ठीक है। ऐसे फास्टेस्ट रिडक्शन कैन अकर इन मीथेन, बट मीथेन के अंदर एक सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट ही देखिए, यानी मीथेन CO2 से ज्यादा इजिली कंट्रोल हो सकता है, यस, इट कैन बी इजिली कंट्रोल्ड देन CO2 बिकॉज इट डज नॉट सर्वाइव मच इन द एटमोस्फियर। लेकिन ध्यान दीजिएगा, सेकेंड पॉइंट, लेकिन मीथेन हैज अ मोर, मीथेन हैज अ मोर हीट ट्रैपिंग पोटेंशियल देन CO2। हीट ट्रैपिंग पोटेंशियल, यस, जितना CO2 का एक मॉलिक्यूल हीट ट्रैप करता है उससे 30 गुना ज्यादा लगभग मीथेन ट्रैप करता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड से 30 गुना ज्यादा, यस, ये देखिए हीट ट्रैपिंग पोटेंशियल इज मोर। इसीलिए कहते हैं दैट अगर CO2 और मीथेन में सवाल आएगा, इफ द क्वेश्चन कम्स ओवर CO2 एंड मीथेन विच कॉजेज मोर ग्लोबल वार्मिंग पर मॉलिक्यूल, इट्स मीथेन। Getting the point, students? Which remains longer in the atmosphere? It's carbon dioxide. This is the difference you must have to memorize the distinct differences between CO2 and methane. इतना याद रखिएगा। अब इस global methane pledge, global methane pledge में target क्या ये देखते हैं? What is target out here which has been set by these countries? Let's see. More than 100 countries ये देखिए. More than 100 countries have joined a US and EU-led effort to slash emissions of potent greenhouse gas methane 30% by 2030 from 2020 level. 2020 का जो level measure किया गया उससे 30% reduction methane emissions में by 2030. क्या ये target याद रहेगा? Tell me students, ये देखिए. अब आप बोलेगा methane is, देखते हैं अभी ये Financial Express का news है. हर newspaper में कुछ ना कुछ extra points. Methane is the main greenhouse gas after carbon dioxide. Agreed. It has a higher heat trapping potential than CO2, but breaks down in the atmosphere faster. देख रहे हैं आप, बहुत बहुत means knowledgeable ये statement, it's giving complete knowledge about methane versus CO2. Meaning that cutting methane emissions can have a rapid impact in controlling global warming. The Global Methane Pledge launched at COP26 in Glasgow on Tuesday now covers countries representing nearly half of global methane emissions. Yes. जितने countries पूरा methane emit करते हैं world में उसके आधे countries sign कर चुके हैं ये pact. And if the rest of the countries sign it, ये देखिए China, Russia, India and Iran also top 5 methane emitters have not signed. ये देखिए चाइना रशिया इंडिया टॉप फाइव में है अलॉन्ग विद यूएस एंड ब्राजील, यस, यूएस एंड ब्राजील के साथ में ये टॉप फाइव मीथेन एमिटर्स आ सकता है यूपीएससी प्रीलिम्स में। सो चाइना रशिया इंडिया यूएसए ब्राजील हैव नॉट साइंड अप, ये इसमें चाइना रशिया इंडिया हैव नॉट साइंड अप ऑन द प्लेज, ब्राजील एंड यूएस हैव। अभी आपने टॉप 10 देखा, अब ये टॉप 5 देख लीजिए। एंड मिथेन इज वन ऑफ द गैसेज वी कैन कट फास्टेस्ट, ये जोसेफ बाइडन कह रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ लिया इन्होंने। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, सो दिस इज इट आउट हियर, यस यस, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। ये देखिए वही न्यूज लाइव मिंट में, ओवर 100 कंट्रीज ज्वाइन पैक टू स्लैश मिथेन एमिशंस, द कंट्रीज वाउ टू कट एमिशंस ऑफ द ग्रीन हाउस गैस बाई 30% बाई 2030 फ्रॉम 2020 लेवल्स। ये देखिए, सो दिस इज इट, द मिथेन प्लेज would be the biggest success of COP26 अगर इसको अचीव कर लिया गया तो, ग्लासगो का समिट का सबसे बड़ा, दिस इज द रीजन why मिस्टर बोरिस जॉनसन इज वेरी हैप्पी। इंडिया साइन कर देगा, नहीं मैंने क्या कहा, जल्दी हो जी, क्या है, ठीक है, कल परसों में पेन
निकलेगा, साइन हो जाएगा, दैट्स इट, ठीक है। तुरंत ऐसा नहीं था कि जल्दबाजी में भीड़ में साइन कर रहे हैं वहां, तो साइन भी तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तो दिस इज इट स्टूडेंट्स। अब आप बोलेगा सर इस पूरे टॉपिक से, इस पूरे न्यूज से जो आपने पढ़ाया अभी, ये पहला न्यूज था, यस, व्हाट कैन बी आस्क्ड, मीथेन वर्सेस CO2 फर्स्ट पॉइंट, नो डाउन कीजिए स्टूडेंट्स, मीथेन वर्सेस CO2 फर्स्ट पॉइंट, ये देखिए प्रॉपर्टीज में। सेकेंड पॉइंट, टॉप फाइव एमिटर्स, ये प्रीलिम्स के लिए आ सकता है, टॉप फाइव एमिटर्स ऑफ मीथेन, टॉप टेन एमिटर्स ऑफ मीथेन, ये देखिए ये दो चीजें जरूर आ सकती हैं स्टूडेंट्स। लेकिन मेंस में कहां लिंक करूंगा, मेंस में दिस ग्लासगो समिट सक्सेस फेलियर, इट कैन कम अप इन द मेंस दिस ईयर इटसेल्फ, सो इट्स अ सक्सेस पॉइंट। 20 वर्ड्स यहां से निकाल लीजिएगा, अमंग्स द मोस्ट सिग्निफिकेंट स्टेप्स इन ग्लासगो वॉज द ग्लोबल मीथेन प्लेच। चलिए आगे बढ़ जाए, ये देखिए सेकेंड न्यूज आज का, इंडिया टू हेल्प कंट्रीज प्रोन टू क्लाइमेट चेंज, आयरिस इनिशिएटिव, कल भी पढ़ा हम लोगों ने, परसों भी पढ़ा, बार बार ये न्यूज आएगा, अब नहीं पढ़ेंगे, ये देखिए एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स, अब नहीं पढ़ना है क्योंकि एक ही चीज बार बार पढ़कर क्या फायदा, वही चीजें हैं, पैसिफिक ओशन आइलैंड्स मोर प्रोन, आइलैंड्स नेशंस आर मोर प्रोन, एंड यही वजह है दैट आयरिस लॉन्च किया गया, डिजास्टर मैनेजमेंट इनिशिएटिव ऑफ इंडिया, क्लाइमेट थ्रेट्स आर अ मैटर ऑफ लाइफ एंड डेथ फॉर पैसिफिक ओशन आइलैंड्स, बस नथिंग एल्स। नेक्स्ट पॉइंट, इंडिया क्लाइमेट कमिटमेंट्स, थर्ड न्यूज कम्स अप, ये देखिए ये न्यूज द हिंदू का है, द हिंदू का ये न्यूज, नथिंग एक्स्ट्रा, जो आपने कल पढ़ा दैट वॉज सफिशियंट स्टूडेंट्स, इफ द न्यूज आर रिपीटेड एंड आई एम पुटिंग इट आउट हियर, मैं बता दूंगा कि वो पढ़ना भी है या नहीं। नेक्स्ट ये देखिए इंडियाज क्लाइमेट, नेक्स्ट न्यूज, इंडियाज क्लाइमेट कमिटमेंट्स आर बोल्ड बट मीटिंग देम विल बी अ चैलेंज सेज द एक्सपर्ट्स, ये देखिए एक्सपर्ट्स ने कहा है, पांच गोल्स जो इंडिया ने सेटअप किए हैं सही है, बहुत बोल्ड गोल्स हैं, मीटिंग देम विल बी अ चैलेंज, वही तो बात है, ध्यान दीजिएगा, गोल सेटिंग इज वन एस्पेक्ट, गोल इंप्लीमेंटेशन इज अनदर एस्पेक्ट, एंड नन ऑफ द कंट्रीज हैव टिल नाउ सक्सीडेड इन इंप्लीमेंटिंग द गोल्स काउंटरिंग क्लाइमेट चेंज, डू यू एग्री, टेल मी इन द चैट बॉक्स। गोल सेट करना, तो हम भी गोल सेट करते हैं, बहुत अच्छा, सुबह सुबह उठते हैं दैट सेट करते हैं दैट आज तो 15 आवर्स की स्टडी होगी, पॉलिटिक्स में फिनिश हो जाएगा एक बार, करंट अफेयर्स 2 महीने का फिनिश कर देंगे, नोट्स बना लेंगे, ऑप्शनल के 2 यूनिट्स खत्म हो जाएंगे, लगता भी है कि ज़्यादा ही सेट कर लिया, फिर लगता नहीं कर लेंगे भाई, ठीक है, शाम होते होते तक ना तो एक भी गोल नहीं अचीव हो पाता है, ठीक है, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन में लैक्यूना कम्स अप, यस हम लोग लैक्सिटी आ जाती है, लेजीनेस आ जाता है, पोस्टपोन करते, बोलते कल से शुरू करेंगे, आज नहीं देखेंगे, ठीक है। सो दिस इज इट, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द गोल्स इज अ बिग चैलेंज, इंडिया विल हैव टू कम अप टू मीट इट, यस, पर डे रेगुलरिटी इंडिया को मेंटेन करनी पड़ेगी, रेगुलरिटी इज द ओनली थिंग विच विल एनश्योर सक्सेस फॉर इंडिया आउट हियर, ये देखें, गेटिंग द पॉइंट, और इन एंड दिस है इसमें कार्बन इंटेंसिटी वाला गोल कुछ ज़्यादा ही ओवर एम्बिशियस है, बट स्टिल आप पूछिए तब सर गोल सेट करने से फ़ायदा क्या सर, जब गोल्स अचीव नहीं कर पाए, कभी कभी स्टूडेंट्स गोल सेट करना अपने आप में मोटिवेशन दे देता है, यस, कि हम ये कर सकते हैं, जब आप गोल सेट करते हैं हायर तभी तो उसके नज़दीक तक पहुँचते हैं, जब गोल ही सेट करोगे लोअर की नहीं 2 घंटे का पढ़ाई है 24 घंटे में, तो पढ़ाई होगी 1.5 घंटे की, मैं लिख के दे रहा हूँ, इसलिए गोल सेटिंग भी एक आर्ट है, स्किल है, उसमें यूपीएससी एस्पिरेंट से आगे कोई नहीं है गोल सेटिंग में, आपने देखा होगा, ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाए। सो इंडियाज इंप्लीमेंटेशन विल मैटर अ लॉट इन द नेक्स्ट 10 ईयर्स, द नेक्स्ट 10 ईयर्स द वर्ल्ड्स आईज विल बी ऑन इंडिया, इस न्यूज से क्या उठाना है, कुछ नहीं, केवल इंप्लीमेंटेशन ऑफ द गोल्स इज अ नेसेसिटी नाउ। चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रेड फॉर सीमलेस एनर्जी, देखिए ओवर 80 कंट्रीज एंडोर्स द इनिशिएटिव बाय इंडिया एंड यूके, आप एक चीज देख रहे हैं, सीडीआरआई पहले लॉन्च किया गया था 2019 में, कल हमने पढ़ा, आयरिस लॉन्च किया गया 2021 में, उसी का पार्ट, इंटरनेशनल सोलार अलायंस वॉज लॉन्च इन 2015 एंड वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रेड उसी का इनिशिएटिव वॉज लॉन्च इन 2021, आर यू सीइंग इट स्टूडेंट्स,
इंडिया इज लॉन्चिंग द नेक्स्ट नेक्स्ट मोड्स द नेक्स्ट मिशन अंडर एवरी प्रोग्राम. आप देखिए यहां पर, सो वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड, ग्रिड इनिशिएटिव. ग्रिड का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? ओके, यानी जितने कंट्रीज लिंक्ड रहेंगे, जितने कंट्रीज सोलार एनर्जी में प्रोड्यूस प्रोडक्शन करेंगे, सबका एक मींस एवरी कंट्री विल बी इंटरलिंक्ड. यस, दिस इज द मेजर गोल आउट हियर. ये देखिए, और यही देखिए यहाँ पे, दिस द सोलार एनर्जी विल ट्रेवल सीमलेसली अक्रॉस बॉर्डर्स. दिस इज ग्लोबलाइजेशन, प्योर ग्लोबलाइजेशन. डू यू एग्री? ग्लोबलाइजेशन एक GS पेपर वन का टॉपिक है, GS पेपर थ्री का भी टॉपिक है. ये ग्लोबलाइजेशन है, बॉर्डर्स हट जाना एनर्जी के लिए. देखिए यहाँ पे, आर यू गेटिंग द पॉइंट? ग्लोबलाइजेशन, रिमूवल ऑफ बॉर्डर्स. यस, ग्लोबलाइजेशन इज नॉट ओनली अबाउट ट्रेड. नो, नॉट ओनली अबाउट ट्रेड, इट्स ऑल्सो अबाउट दिस. ये देखिए, सो एक कॉमन ग्रिड. यस, जैसे कि इंडिया में अभी ग्रिड है, नॉर्दर्न ग्रिड, ईस्टर्न ग्रिड, ये दिस फॉर इलेक्ट्रिसिटी, वैसा ही ग्रिड रहेगा. इसे कहते हैं इंटर कनेक्टिविटी इन द पावर सेक्टर. इसे कहते हैं पावर सेक्टर इंटीग्रेशन इन द वर्ल्ड इंटीग्रेशन. ये देखिए, किसी ने कहा ही था जब ग्लोबलाइजेशन कंसेप्ट लॉन्च हो रहा था, दैट द होल वर्ल्ड विल बिकम अ ग्लोबल विलेज. डू यू एग्री? ये देखिए, ग्लोबल विलेज, और किसी में हुआ ही हुआ या नहीं हुआ, लेकिन ग्लोबल विलेज कंसेप्ट हैज कम अप इन वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड फॉर सीमलेस ट्रांसफरेंस ऑफ एनर्जी बिटवीन कंट्रीज. ये देखिए, आई होप यू एग्री विद मी स्टूडेंट्स, अ केस स्टडी ऑफ ग्लोबलाइजेशन आउट हियर, पॉजिटिव पॉइंट. ये देखिए, सो लिंक दिस, ये न्यूज लिंक हो सकता है ग्लोबलाइजेशन का पॉजिटिव पॉइंट में. दिस न्यूज कैन बी लिंक्ड विद द पावर सेक्टर इंटीग्रेशन अक्रॉस द वर्ल्ड. गेटिंग द पॉइंट? सो यू कैन सी इट हियर. एंड नहीं तो इसमें देखिए, इसमें कैसे होगा? आप बोलिए सर, हाउ विल इट बिकम पॉसिबल? इट विल बिकम पॉसिबल, नो नीड टू वरी स्टूडेंट्स आउट हियर. आप देखिए, सबसे पहले रीजनल लेवल पर किया जाएगा. रीजनल लेवल पर इसका मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल, मैं बस एक न्यूज और बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ. आप देखिए, साउथ एशिया पावर पूल टू प्ले की रोल इन साउथ एशिया साउथ ईस्ट एशिया कॉरिडोर ऑफ पावर सेक्टर. ये देखिए, इंडिया ने इनिशिएट किया ये कंसेप्ट साउथ एशिया में, दक्षिणी एशिया में. ये देखिए, सीमलेस का मतलब होता है विदाउट एनी बैरियर्स, विदाउट एनी हिकअप्स, सीमलेस. तो ये देखिए स्टूडेंट्स, इस जगह पे साउथ एशिया दिट मींस रीजनल ग्रिड्स पहले आएंगे. देखिए, तुरंत इंटरनेशनल ग्रिड नहीं आएगा. डू यू एग्री दैट पहले नेशनल ग्रिड्स बनाए जाएंगे हर कंट्री में, देन देयर विल बी बिकमिंग अ रीजनल ग्रिड. रीजनल ग्रिड मींस एक हर एक कंट्री का, ये हर एक रीजन का, साउथ एशिया का, साउथ ईस्ट एशिया का. फिर ध्यान दीजिए, फिर एक रीजनल से ऊपर मींस कॉन्टिनेंटल ग्रिड. ये देखिए, एंड फोर्थ पॉइंट, उसके बाद तब वर्ल्ड ग्रिड आएगा. ये देखिए, ग्लोबल ग्रिड. तो इंडिया ने प्रपोज किया है पूल कंप्राइजिंग बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल टू हेल्प इलेक्ट्रिसिटी इंटरकनेक्शन कॉरिडोर. आप देख रहे हैं, पाकिस्तान ऑफ कोर्स विल बी एब्सेंट फ्रॉम हियर. ठीक है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया एंड नेपाल. इज इंडिया फोकसिंग ओपन द ईस्टर्न कंट्रीज? टेल मी. इंडिया के साथ भूटान, ये देखिए, नेपाल एंड बांग्लादेश के साथ कोऑपरेशन. ये देखिए, so this is a classical example coming out, a regional power grid is coming up. Yes, or and this will become the first step towards one sun one world one grid. Do you agree? Tell me in the chat box. Iske baad dekhenge kaise expansion hoga, but at least yahan se initiation shuru hoga. The international solar alliance is the nodal agency for implementing one sun one world one grid. Ministry of new and renewable energy, वर्ल्ड बैंक एंड ISA. वर्ल्ड बैंक भी आ गया है इंडिया में, मींस इंडिया के साथ, इंडिया को हेल्प करने के लिए, अलॉन्ग विद ISA. एग्रीमेंट साइन हुआ है फॉर दिस वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. और उसमें सबसे पहला स्टेप ये चार देश, ये देखिए. सो अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ अ रीजनल विलेज कंसेप्ट कमिंग अप इन द पावर सेक्टर. यस, एंड भूटान इज, मैं बता दू, भूटान सब रिलेशंस पावर में पहले ही बहुत अच्छे चल रहे हैं स्टूडेंट्स. भूटान एक ऐसा देश है जो पावर सरप्लस है. ठीक है, नॉट इन सोलार बट इन ओवरऑल मैं बता रहा हूँ. ठीक है, HEP में वो पावर सरप्लस है, और पहले से ही इंडिया के साथ ग्रिड कनेक्टिविटी है उसकी.
northeast India mein. This is the reason it will be very easy for India to have one grid for all these four countries. तो इसे इसे इस न्यूज को कहां लिंक कीजिएगा? इंडिया एंड इट्स नेबरहुड. ये देखिए, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड. डू यू एग्री स्टूडेंट्स? टेल मी. ये देखिए, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड, जीएस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशंस. कैन दिस न्यूज बी लिंक? टेल मी स्टूडेंट्स. तो जीएस पेपर टू इंडिया एंड इट्स नेबरहुड, प्लीज लिंक दिस न्यूज. और ये शायद चाइना फैक्टर को भी काउंटर कर दे. इंडिया इतना हेल्प कर रहा है, यस, इंडिया का गुडविल डिप्लोमेसी, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी. डू यू एग्री? नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, नेबरहुड फर्स्ट, पड़ोसी पहले, यस, इंडिया एंड इट्स नेबर्स. ये देखिए, सो दिस इज इट विच इज कमिंग अप स्टूडेंट्स आउट हियर. ये वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड में सबसे पहला इंडिया का साउथ एशिया ग्रिड. तो आगे बढ़ते हैं, चलिए, ठीक है. ग्लोबलाइजेशन में ये न्यूज लिंक हो गया, ये न्यूज लिंक हो गया इंडिया एंड इट्स नेबरहुड में. अब क्या चाहिए भाई, एक न्यूज इतनी जगह पे लिख सकते हैं आप. नेक्स्ट ये देखिए, इंडिया ने कहा एक फॉरेस्ट के लिए भी, एक फॉरेस्ट फॉरेस्ट कटिंग काउंटर करने के लिए भी एक फंड क्रिएट किया जा रहा है एंड एक एग्रीमेंट साइन किया गया. इंडिया ने साइन नहीं किया एग्रीमेंट क्योंकि इसमें कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल वर्ड्स थे. दिस वॉज अ सेकेंड थिंग, सेकेंड मोस्ट डिस्कस्ड टॉपिक ऑफ यस्टरडे. बिलियंस सेट असाइड टू सेव फॉरेस्ट रिप्रेजेंट फ्रैक्शन ऑफ स्पेंडिंग टू सपोर्ट फॉसिल फ्यूल्स. फॉरेस्ट वंस ब्लैंकेटेड द, ये सेकेंड है मीथेन प्लेज के बाद, फॉरेस्ट वंस ब्लैंकेटेड द यूएस एंड यूरोप. ह्यूमंस कट देम डाउन, टर्निंग द लैंड इनटू फार्म्स, टाउन्स एंड सिटीज. वही हुआ है, शहर गांव जमीन खेती के लिए बना दी गई है एंड फॉरेस्ट कट हो गए. इन मेनी प्लेसेस लाइक साउथ अमेरिका, कॉन्गो बेसिन, साउथ ईस्ट एशिया, इन सारी जगहों पे भी जंगल हैं लेकिन वो कट हो रहे हैं रेगुलर. ये देखिए, सो आफ्टर दिस, एज विद फॉसिल फ्यूल्स, कंट्रीज दैट ग्रू वेल्दी बाय फेलिंग देयर ओन फॉरेस्ट आर आस्किंग अदर्स टू अवॉइड डूइंग द सेम. ये देखिए, जिन देशों ने अपने आप को अमीर बनाया ये कहकर दैट ये फॉरेस्ट कट करके, वही दूसरे देशों को मना कर रहे हैं, मत पेड़ मत काटो, क्या कर रहे हो, ठीक है, पर्यावरण, भगवान, सब देखो, ठीक है. एंड ट्यूजडे को मींस कल, स्वीपिंग प्लेज बाय मोर देन 100 कंट्रीज टू प्रोटेक्ट ग्लोबल फॉरेस्ट. इट वाज इनिशिएटेड बाय दोज कंट्रीज विच हैव कट द फॉरेस्ट द फास्टेस्ट इन द लास्ट टू डिकेड्स. ये देखिए, तो अगर ब्राजील कहे कि फॉरेस्ट कट मत करो, चिंता की बात है. यूएस आकर कहे फॉरेस्ट कट मत करो, चिंता की बात है. आगे कैलिफोर्निया में क्या चल रहा है भाई, बताइए. ब्राजील से बोला गया दैट क्या चल रहा है वहाँ पे अमेजन फॉरेस्ट में, बताइए. ऑस्ट्रेलिया आके कहे देखो यार फॉरेस्ट फायर डेंजर का सिग्नल है. आगे क्या चल रहा था बुश फायर्स वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में, बताइए. किसी के पास कोई जवाब नहीं है, बट दे आर, ठीक है, बट दे आर, बट दे वॉन्ट 100 कंट्रीज टू प्रोटेक्ट ग्लोबल फॉरेस्ट. इंडिया didn't sign this agreement. India ने अपने reservations जारी किए इस agreement. देखिए, तो क्यों India ने reservations दिए? India ने कहा है कि forest cutting का जो agreement है उसमें trade word add up किया गया है, trade. India ने कहा है कि trade should not be linked out here. Trade should be brought under World Trade Organization. Trade अब किस चीज में हो सकता है? Forest products में हो सकता है, forest products and दिस फॉरेस्ट बाई प्रोडक्ट्स में, लेकिन अल्टीमेटली द ट्रेड एग्रीमेंट ऑफ फॉरेस्ट शुड कम अंडर WTO. इट शुड नॉट बी मिक्सड विद अ क्लाइमेट चेंज पैक्ट. ये देखिए, इंडिया ने कहा अभी ट्रेड वर्ड खत्म करो, सबको टारगेट्स दो इंडिविजुअल, आई विल बी रेडी टू साइन इट. बट दिस ट्रेड वर्ड कम्स अप एंड नाउ एवरीथिंग बिकम्स डिफिकल्ट आउट हियर. So, governments spend an estimated $500 billion per year supporting fossil fuels and agriculture practices that are potentially damaging. Climate activists have derided such subsidies for decades. And means $500 billion fossil fuel support करने के लिए सरकारें लगाती हैं वर्ल्ड में. And इस pledge में कितना रखा गया? $20 billion. अब आप बोलेगा सर इस न्यूज में क्या प्रीलिम्स का सवाल निकल सकता है? यस,
प्रीलिम्स का सवाल निकल सकता है यहाँ पे, दैट इंडिया ने साइन क्यों नहीं किया, ये इंटरव्यू क्वेश्चन भी है। ट्रेड वर्ड कम्स अप, इंडिया सेज इट विल बी अ कंफ्यूजिंग प्रपोजिशन, कंफ्यूजन आ जाएगा भाई, ठीक है। ट्रेड यहाँ पे डाल दिया, इतना मत इंटरलिंक करो, इंडिया कह रहा है। ट्रेड वाला जो कंसेप्ट है वो WTO के अंदर रखो, अदरवाइज फिर कुछ भी क्लैरिटी नहीं आएगी। क्लैरिटी, डू यू एग्री क्लैरिटी इज नीडेड इन द पैक्ट्स, टेल मी। And this is why India is saying that remove the word trade from this pact. लेकिन remove नहीं किया गया, India of course sign नहीं किया इसके बाद। India ने कहा if you give individual targets, if you give targets regarding forest saving and this forest cut नहीं करना, then we would be very happy to come and become a part of this agreement. So आप बोलिए ठीक है सर, ये तो एक prelims का news होगा, mains के लिए क्या हो सकता है सर? Mains के लिए एक initiative forest save करने के लिए, ग्लासगांव समिट, दैट्स इट। ग्लासगांव के क्या क्या अचीवमेंट्स हैं ये आ सकता है, ये भी आज दो चीज़ें आपने पढ़ा, तीन चीज़ें, ग्लोबल मीथेन प्लेज, नेक्स्ट फॉरेस्ट सेविंग प्लेज, एंड थर्ड वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड। ये देखिए, क्लियर स्टूडेंट्स, आइए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, इंडिया रीड्स फाइन प्रिंट चूजेस टू स्टे अवे, देखिए इसलिए कहते हैं पढ़े बिना साइन नहीं करना चाहिए कुछ भी। देखिए इंडिया सीख दे रहा है आपको। India on Tuesday did not sign the Glasgow leaders' declaration on forest and land use, an ambitious declaration initiated by UK to halt deforestation and land degradation by 2030. ये देखिए, as it objected to trade being interlinked to climate change. ये देखिए, ये The Indian Express का news. कौन कौन से G20 कंट्रीज ने साइन नहीं किया, प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन निकल सकता है। देखिए, विच G20 कंट्रीज हैव नॉट साइन इट येट, ये देखिए, इंडिया, अर्जेंटीना, नोट कीजिए, अर्जेंटीना, मैक्सिको, सऊदी अरब, यू कैन सी इट हियर, एंड साउथ अफ्रीका। These 5 G20 countries have not signed the forest declaration yet. तो ये prelims का भी question आ सकता है, this question can come in the interview also, be ready for it. Clear? अब आप बोलेगा सर अभी सर आपने पढ़ाया ये दोनों news क्या एक ही है, ये दोनों news एक ही। देखिए यहां लिखा हुआ है कि forest का जो pledge है ना वो ज्यादा, it's not looking much ambitious. Why? $20 billion क्यों रखा गया पैसा इसके लिए, $20 billion बस, ये देखिए, पर ईयर फॉरेस्ट सेव करने के लिए। अब बोले सर तो बहुत ज्यादा है सर, नहीं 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 ज्यादा नहीं है, क्योंकि $500 billion पर ईयर डाला जाता है फॉसिल फ्यूल्स प्रमोट करने के लिए। अब देखिए दोनों में फर्क, $500 billion पर ईयर गोज इन फॉसिल फ्यूल्स, सपोर्टिंग फॉसिल फ्यूल्स। तो ये वही बात हो गई कि आप कहा गया दैट आप अच्छा काम भी कर रहे हो बुरा काम भी कर रहे हो, हाँ अच्छा काम भी कर रहे हैं बुरा काम भी कर रहे हैं। अच्छा काम क्या कर रहे हो, आपने कहा कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, दैट मैं $20 billion लगा रहा हूँ दिस फॉरेस्ट सेव करने के लिए। कहा गया अच्छा पर ईयर, यस, तो बोला गया और फॉसिल फ्यूल सपोर्ट करने के लिए कितना लगा रहे हैं, थोड़ा सा लगा रहे हैं और ज्यादा, कितना, $500 billion पर ईयर, इज इट अ ह्यूज डिफरेंस, यस। ये देखिए पाप कर रहे हैं, $500 billion पर ईयर टू सपोर्ट फॉसिल फ्यूल्स, एंड उसके बाद एक छोटा सा अच्छा काम कर दिया, ये देखिए $20 billion, ये देखिए, टू सेव फॉरेस्ट, दैट्स इट। अब इस देखिए मैं बता दूं, ये फॉरेस्ट वाला जो प्लेज है इस पे आएगा कॉन्ट्रोवर्सी, एडिटोरियल्स, आर्टिकल्स विल कम अप, नो नीड टू वरी, टुडे इज द फर्स्ट डे ऑफ दिस फॉरेस्ट प्लेज पे आपने जो पढ़ा है, कल आएगा कुछ ना कुछ, देखिएगा इंडिया कुछ स्टेटमेंट जारी करेगा, नेक्स्ट 15 डेज विल बी फुल ऑफ दिस पैक्ट ओनली, ट्रेड इन फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, इसीलिए इंडिया ने साइन नहीं किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, अगला न्यूज इंटरनेशनल रिलेशंस का, देखिए पूरा करंट अफेयर्स इंटरनेशनल रिलेशंस पे आज फोकस कर रहा है दो दिन से। चाइना विद अप्लाई टू ज्वाइन डिजिटल ट्रेड एग्रीमेंट, ये देखिए लाइव मिंट का न्यूज, चाइना applies for digital trade agreement. Let's see what is digital trade agreement. Let's see. Digital Economy Partnership Agreement, DEPA, याद कर लीजिएगा, इसी को डिजिटल ट्रेड एग्रीमेंट कहते हैं। सिंगापुर, चिली एंड न्यूजीलैंड ने साइन किया था, तीन देशों ने, अब इसमें चाइना भी आ रहा है। What is this digital trade agreement? It's the first of its kind. पहली बार ऐसा agreement साइन किया गया world में, that establishes new approaches and collaborations in digital trade issues
and promotes interoperability between different countries. इसका मतलब है क्या ये डिजिटल गवर्नेंस का एप्लीकेशन है स्टूडेंट्स ट्रेड में? टेल मी, क्या ये डिजिटल गवर्नेंस का एप्लीकेशन है ट्रेड में और इकोनॉमी में? मुझे बताइए देशों के बीच में. यस, क्या ये ई गवर्नेंस का एग्जांपल है ग्लोबल लेवल पर? ई गवर्नेंस डिजिटल गवर्नेंस का एग्जांपल है बिटवीन कंट्रीज ट्रेड एंड इकोनॉमी. यस, ये देखिए TEPA डिजिटल इकोनॉमी पार्टनरशिप एग्रीमेंट. ये देखिए तीन देश थे, अब देखिए 2020 में साइन किया गया, अब जुड़ गया चाइना. अब यहां पे अब आप सर आप ये न्यूज क्यों बता रहे लाइव मिंट का ये न्यूज? बिकॉज मेनी कंट्रीज हैव एक्सप्रेस्ड इंटरेस्ट टू ज्वाइन दिस एग्रीमेंट. यस, इट गिव्स अ न्यू शेप टू द ट्रेड, न्यू एमर्जिंग सिनारियो इन ट्रेड. यस, ये देखिए तो ये सीमलेस एंड टू एंड डिजिटल ट्रेड प्रमोट करेगा. डेटा फ्लोज, ट्रस्टेड डेटा फ्लोज देखिए बिटवीन कंट्रीज, ट्रस्टेड डिजिटल सिस्टम्स अक्रॉस कंट्रीज, पहला एक तरह से डिजिटल एरा का ट्रेड ये प्रमोट करेगा. ये देखिए यू कैन सी इट हियर, पेपरलेस ट्रेड, फिनटेक एंड ई पेमेंट्स, ये वही हो गया ई गवर्नेंस का एग्जाम्पल ट्रेड में. दैट्स इट, ई ट्रेड आप कह सकते हैं, यानी ट्रेडिंग हो रही है लेकिन सारे पेपर वर्क ऑनलाइन. ये देखिए. So where to link this news students? Where, what can be asked from here? DEPA mein member countries. Yes, DEPA mein member countries. Chile, New Zealand, Singapore and now China. And e-governance, it can be linked. E-governance and digital governance, GS paper 2. If any question comes up, link this news. Chaliye aage padh jaye. To prelims aur mains ka ye ho gaya. That is it about international relations. Jitna hame dekha abhi. Theek hai. Aage badhte hain students, shift karte hain. अगला टॉपिक जो हम लोगों ने कल नहीं पढ़ा था, ये देखिए, रेस्क्यू गाइड लॉन्च्ड फॉर गंगा रिवर डॉल्फिन. गंगा रिवर डॉल्फिन द मैमल्स ऑफन गेट स्ट्रैंडेड इन इरिगेशन कनाल्स. जल शक्ति मिनिस्ट्री ने मंडे को रिलीज किया ये द इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज, कल का न्यूज था, वी कुड नॉट सी इट. ये देखिए, यस यस, $500 बिलियन एंड $20 बिलियन, मैंने बताया वही जो आप लोग लिख रहे हैं चैट बॉक्स में वही है. ठीक है, गंगा रिवर डॉल्फिन के लिए देखिए यहाँ पे सेफ रेस्क्यू एंड रिलीज, ये देखिए गाइड बुक रिलीज किया गया है. ठीक है, डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट तो आप समझ ही सकते हैं, गाइड बुक है. ठीक है, दैट घर पे लाइए पढ़िए कैसे सेव किया जाए, कैसे रेस्क्यू किया जाए इनको. ये है गंगा रिवर डॉल्फिन. प्लाता निस्ता गैंजेटिका, डू यू एग्री? प्लाता निस्ता गैंजेटिका, ये देखिए. So the document has been prepared by the Turtle Survival Alliance of the Environment, Forest and Climate Change Department of Uttar Pradesh Government. The guide has been drawn from years of experience of rescuing 25 Ganga River dolphins stranded in irrigation canals. Stranded, first jana canals ke andar. Irrigation canals, are they a big danger to Ganga River dolphin? Ye dekhi, yes, ye dekhi. इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल, यस बिल्कुल. एंड ये देखिए यहां पे, द गंगा रिवर डॉल्फिन इज द नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ इंडिया एंड लिस्टेड एज एंडेंजर्ड. यस, एंडेंजर्ड स्टेटस. क्या इंडस डॉल्फिन का भी यही स्टेटस था? टेल मी, ये देखिए. एंड इट इज लिस्टेड अंडर शेड्यूल वन ऑफ इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972. डू यू एग्री स्टूडेंट्स? Schedule 1 means it gives highest protection, ये देखिए, of Indian Wildlife Protection Act, ये देखिए 1972. ये सवाल UPSC पूछता, highest protection is, it has been asked in the 2 years back in prelims. Schedule 1 means list number 1, it gives highest protection, yes. हाईएस्ट प्रोटेक्शन का मतलब क्या? अगर आप इसको कुछ करते हैं तो आप जेल जाइएगा, दिस आपके ऊपर केस चलेगा. कुछ ऐसा हुआ था ब्लैक बक केस, याद कीजिए ब्लैक बक्स के साथ में. तो ये फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, फ्रेश वाटर, ठीक है, फ्रेश वाटर डॉल्फिन. कुछ ब्लैक बक केस याद कीजिए, फ्रेश वाटर डॉल्फिन है ये स्टूडेंट्स, ये देखिए इस जगह पे. एंड गंगा डॉल्फिन देखिए, फ्रेश वाटर डॉल्फिन, साइंटिफिक नेम प्लाता निस्ता गैंजेटिका. हैबिटेट इज वेरी इंपॉर्टेंट. गंगा में केवल नहीं पाई जाती है, ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम में भी पाई जाती है. सबसे बड़ी चीज, लेट मी टेल यू,
सबसे बड़ी चीज इट्स ऑल्सो फाउंड इन ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम, ये देखिए गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना रिवर सिस्टम ऑफ इंडिया नेपाल बांग्लादेश एंड ऑल्सो इंदस रिवर में इसी का एक वेरियंट इंदस डॉल्फिन। IUCN स्टेटस एंडेंजर्ड मैमल कार्निवोरस, ये देखिए मांसाहारी। एंड व्हाट इज द रीजन फॉर थ्रेट, ये देखिए थ्रेट के लिए क्या रीजन है, फिशरी नेट्स मेडिसिनल पर्पज के लिए इनको कैच किया जाता है, इरीगेशन प्रोजेक्ट। आप देखें यहाँ पे देख रहे हैं आप एंड नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ इंडिया डिक्लेयर्ड इन 2009 एंड ऑफिशियल एनिमल ऑफ गुवाहाटी सिटी, आप देख सकते हैं। सो दिस इज द गंगा डॉल्फिन। गंगा एंड इरावदी डॉल्फिन में फर्क देखिए, गंगा डॉल्फिन इज अ रिवर डॉल्फिन, इरावदी डॉल्फिन थर्ड डॉल्फिन इंदस के अलावा, इंदस गंगा इरावदी, इरावदी इज अ रिवर इन म्यांमार, ये देखिए वहां से ये वर्ड उठाया गया है। तो गंगा रिवर डॉल्फिन इज अ रिवर डॉल्फिन फ्रेश वाटर, इरावदी आर फाउंड इन ओशनिक प्लस रिवर, ये देखिए गंगा डॉल्फिन इज फ्रेश वाटर एंड दिस इज अ यूरी हेलाइन स्पीसीज, यूरी हेलाइन मीन्स इट इज फाउंड इन डेल्टा रीजन्स ऑल्सो इन द सी, ये गंगा वाटर्स में पाया जाता है गंगा डॉल्फिन। गंगा रिवर माउथ पे देखिए, सारे रिवर माउथ पे डॉल्फिन्स इरावदी डॉल्फिन्स पाए जाते हैं। दैट्स इट, ब्रह्मपुत्र रिवर डॉल्फिन क्यों नाम दिया जाएगा भाई, सेम वैरायटी है, दैट्स इट, गेट द पॉइंट। सो गंगा वर्सेस इरावदी डॉल्फिन याद रखिएगा। एंड गंगा रिवर डॉल्फिन का पॉइंटेड स्नाउट होता है, क्या ये वर्ड याद रहेगा आपको, पॉइंटेड स्नाउट, ये देखिए पॉइंटेड स्नाउट, यस। इरावदी रिवर डॉल्फिन का ब्लंट स्नाउट, जो नाक और मुंह का पोर्शन होता है, ब्लंट स्नाउट, ये देखिए ब्लंट मींस गोल गोल। और ये गंगा का देखिए, गंगा रिवर डॉल्फिन का देखिए पॉइंटेड, देख रहे हैं आप। एंड गंगा रिवर डॉल्फिन यूजेस द कंसेप्ट ऑफ इको टू मूव, साउंड वेव्स का इस्तेमाल मूवमेंट के लिए, ये देखिए साउंड वेव्स का इस्तेमाल मूवमेंट के लिए, क्या ये याद रहेगा स्टूडेंट्स, ये देखिए इस चीज को याद रखिएगा, पॉइंटेड स्नाउट यूजेस साउंड वेव्स टू मूव। आईज बहुत ही छोटी हैं एंड आईज आर वेरी कंस्ट्रिक्टेड, जबकि इरावदी डॉल्फिन की आईज बल्जिंग है, इसकी आंखें बल्जिंग, ये देखिए इसकी आंखों से ही डर लग जाएगा, ये देखिए। तो दिस इज गंगा वर्सेस इरावदी, ब्लंट स्नाउट इरावदी, आईज आर बल्जिंग गंगा में, पॉइंटेड स्नाउट एंड साउंड वेव से मूवमेंट, दैट्स इट। सो दिस इज इट स्टूडेंट्स, ये देखिए यहां पे, यस दे आर ब्लाइंड, गंगा रिवर डॉल्फिन आर ब्लाइंड, इतना याद रखिएगा। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, दिस इज द कंसेप्ट, इसके लिए रेस्क्यू गाइड लॉन्च किया गया, क्योंकि थ्रेट्स बहुत ज्यादा थ्रेट्स आ सकते हैं यूपीएससी में, थ्रेट्स में इरिगेशन प्रोजेक्ट्स भी थ्रेट्स हैं, ये देखिए। दैट्स इट अबाउट द गंगा रिवर डॉल्फिन, कल का टॉपिक था। आइए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, एक न्यूज आज आया है, लेट्स सी दिस द न्यूज इज ऑफ यस्टरडे एंड टूडे, बोथ द डेज रो ओवर कास्ट स्प्लिट ऑफ मनरेगा वेज, ये देखिए। तो राजस्थान का एक केस स्टडी दिया यहाँ पे, सोशल टेंशन का ये केस स्टडी है, कास्ट बेस्ड टेंशन का ये केस स्टडी है, सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स के लिए ये केस स्टडी है, GS पेपर वन इंडियन सोसाइटी के लिए ये केस स्टडी है, कास्ट बेस्ड टेंशन सोशल टेंशन, ये देखिए। मनरेगा में टेंशंस रैन हाई व्हेन सम गॉट पेड फास्टर देन अदर्स फॉर वर्क डन ओवर द लास्ट 6 months, ये देखिए यहाँ पे, यानी कि कुछ पर्टिकुलर कास्ट वाइज सैलरीज दी जा रही है, यस ये देखिए। द पीपल हु डिड द वर्क टुगेदर एट द सेम वर्क साइट फॉर द सेम नंबर ऑफ डेज, दे वर ऑल ऑन द सेम मस्टर रोल, बट दोज फ्रॉम शेड्यूल्ड कास्ट एंड शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरीज वर पेड विद इन 15-20 डेज एंड द अदर कम्युनिटी वर्कर्स वर हैड टू वेट फॉर 2 months। नाउ दिस लेड टू द राइज ऑफ सोशल टेंशंस इन दैट रीजन, this led to the rise of caste based tensions in the region. Do you agree it's a classical case example, case study, ye kal ka news hai, ye case study hai caste based tension ka ya social tension ka, sociology ke bachcha logon ke liye bahut bahut mahatvapurna, very significant case study, also indian society caste structure, indian society GS paper 1 diya hua, wahan pe features of indian society wahan pe aap link kar sakte hain ise। मनरेगा पे सवाल खड़े हो रहे हैं क्योंकि फंड क्रंच चल रहा है, पिछले
दो हफ्ते से न्यूज आ रहा है, और ये देखिए आज का न्यूज है, सेंटर टू स्क्रैप कास्ट बेस्ड पेमेंट्स फॉर मनरेगा। यस, होना भी यही चाहिए मेरे हिसाब से। जो जो एग्री मिनिस्ट्री डायरेक्टेड टू रिवर्ट टू सिंगल फंड ट्रांसफर ऑर्डर, ये देखिए सिंगल फंड ट्रांसफर, जो एक साथ काम किया सबको एक साथ पैसा दिया जाए, दैट्स इट। देखिए The center has decided to scrap the system of caste-based wage payments in the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act scheme after complaints from state governments. State governments ne complain kiya, rise of social tension, ye dekhi. Rise of social tension, ye dekhi. Yes, this can be, this jo caste basis pe funds release ki ja rahe the, this could be a political move. एंड सेंटर से ही ऐसा रिलीज किया जा रहा था, बोला गया नहीं भैया अब सिंगल फंड रिलीज होगा। यस yes, एक साथ काम किया एक साथ पैसा मिलेगा। एंड आई होप दैट दिस इज द बेस्ट वे, यू ऑल्सो एग्री विद मी, दिस इज द बेस्ट वे पॉसिबल, जो साथ में काम किया उसको एक साथ पैसा। तो वेयर टू लिंक दिस न्यूज, सोशल टेंशन, कास्ट बेस्ड टेंशन, कास्टिसिज्म इन द कंट्री, यू कैन लिंक दिस न्यूज यस्टरडे। तो चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट्स, ये एक न्यूज था, और एक न्यूज देखिए आ जाया है, हैव अ लुक दिस पीसीए फ्रेमवर्क, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क, जनवरी 1, 2022 से रिवाइज किया है आरबीआई ने। एंड व्हाट इज द पीसीए फ्रेमवर्क, देखिए पीसीए फ्रेमवर्क जब बैंक्स अच्छा काम नहीं करते, बैंक्स का काम क्या होता है, मेजर काम लैंड करना, ठीक है, लेंड करना मनी, ये देखिए लेंडिंग मनी, लेकिन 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 क्या ये मनी डिपॉजिट से आता है, यस, इन शॉर्ट डिपॉजिटर्स मनी बैंक में आता है, उसको लेंड करना एंड क्रेडिट से, ये देखिए क्रेडिट से प्रॉफिट अर्न करना। एंड सेकंड वर्क इज दिस एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स, ये देखिए। बट क्या बैंक्स पे बहुत ज्यादा डाउट्स आए हुए हैं लास्ट 1 decade से, NPAs राइज किए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, टेल मी स्टूडेंट्स, ये देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स NPA, यस राइज किए हुए, यस। तो ये देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट, इसी को लेकर बैंक्स पे एक कड़ी नजर आरबीआई की, एक फ्रेमवर्क आरबीआई का, और यही फ्रेमवर्क हम कल डिस्कस करेंगे, नो नीड टू वरी, दिस इज द न्यूज विच इज लेफ्ट फॉर फ्रॉम टूडेज न्यूज, वी आर गोइंग टू सी टुमारो। और आज आपने क्या क्या देखा, मैं फिर से बता दूं, मनरेगा वेजेस का स्प्लिट देखा आपने, आपने गंगा रिवर डॉल्फिन देखा आज डिटेल, इरावदी डॉल्फिन देखा आपने, साथ में यू ऑल्सो सॉ दिस कंसेप्ट ऑफ डिजिटल ट्रेड, डिजिटल इकोनॉमी पार्टनरशिप एग्रीमेंट, यू ऑल्सो सॉ साउथ एशिया एज इनिशिएशन पॉइंट ऑफ ग्लोबल विलेज इन पावर सेक्टर, ये देखिए, एंड then global declaration on forest, then global methane pledge, then one sun one world one grid, then next yahi sare news aapne padhe aaj COP26 summit ke, and I hope that you enjoyed the session students, let me know in the chat box, iske baad newspaper padhne ki avashyakta nahi bachti hai, theek hai, pura effective 5 newspapers cover kiye ja rahe hain yahan pe, theek hai, दैट्स इट। ये देखिए टेलीग्राम चैनल अनअकैडमी अंडरस्कोर अनुराग सिंह, जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री PDF एंड फर्दर अपडेट्स के लिए, नो नीड टू वरी एट ऑल स्टूडेंट्स, यू आर इन सेफ हैंड्स इन करंट अफेयर्स। और आधे घंटे में शुरू होगा एडिटोरियल्स का सेशन द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल के ऊपर, ये देखिए द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल, प्लीज डोंट फॉरगेट टू कम एंड सी द एडिटोरियल सेशन, टू एडिटोरियल्स डिस्कस्ड। That's it. Take care. Good day ahead. Come for the editorials. We'll discuss out there. कुछ आया है आज poverty को लेकर, कुछ आया है आज digital trade partnership को लेकर, ठीक है, that's it.